आज लेके आया हूँ पुलाव ऑफ द वीक की सेकंड एपिसोड। इसके लिए मैं पहुंचा हूँ सरगोदा के मशहूर पॉइंट मार मुर्ग पुलाव पर, जो कि न्यू उर्दू बाजार सरगोदा में वाक़े है। मैंने ऑर्डर दिया मुर्ग पुलाव का। मार जी ने बड़ी मोहब्बत से पहले चावल डाले, ऊपर रखा मजेदार चिकन का पीस और साथ रखा शामी कबाब, फिर साथ दिया फ्रेश सलाद और रायता। पहला नवाला लिया तो मजा दिल को लग गया। चावलों का जायका लाजवाब और मुर्ग भी जबरदस्त फ्राई हुआ था। तमाम चीजों को मिलाकर मैं देता हूँ मार मुर्ग पुलाव को 10 में से 9 नंबर। कल मिलते हैं एक नई जगह पर, तब तक चिकन पुलाव खाएं, जिंदगी एंजॉय करें और मुस्कुरा कर कहें, हिलू साहब लव यू।